بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدقت يا رب العالمين. قال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. دوسنا الله صلى على سيدنا وسيدنا وعلينا. میرے بھائی عزت و دوستو، سب سے پہلے تو ماشاء اللہ آپ لوگ مبارکباد کے لائے کہ ہم ایک ایسی مجلس میں جمع کہ جو اللہ کا قرآن اس کی فکروں کو لے کر ہم جمع ہیں. دنیا بہت سارے چیزوں پر جمع ہوتی ہے، لیکن قرآن کی فکر پر جمع ہونا یہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہاں ہمارا کوئی مقام ہے جس کی وجہ سے اللہ نے ہمیں جمع کیا. اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. دنیا بہت ساری چیزوں پر جمع ہوتی ہے، کہیں بزنس کی لائن سے، کہیں گناہوں کی لائن سے، بہت سارے لائن سے لوگ جمع ہوتے ہیں. ہمارا جمع ہونا قرآن کی فکر پر کہ یہ قرآن کریم کی صحیح تعلیم ہمارے بچوں میں کس طرح سے آئے اور ہمارے بچے کس طرح سے قرآن کو اچھے انداز میں پڑھنے والے بنے، اس پر جو فکریں کی گئی اللہ تبارک و تعالیٰ ان فکر کرنے والوں کو قبول فرمائے اور ان کی دعوت پر آپ تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی قبول فرمائے. دیکھیے، قرآن کریم دنیا کی ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کا دنیا میں کوئی بدل نہیں ہے اور اس کا دنیا میں کوئی مقابل نہیں. اور یہ بات قرآن میں جب قرآن اتر رہا تھا اس وقت کہا کہ فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِثْلِهِ، اس جیسی ایک سورت لاؤ. حالانکہ وہ تو پہلے عرب تھے، ایک ایک مجلس میں پتہ نہیں ہزاروں اشعار کہنے والے، اچھا اچھا کلام پڑھنے والے، اچھے مقرر، لیکن اس کے باوجود قرآن کی ایک سورت تو کیا بنا، ایک آیت بھی نہیں بنا سکتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اور جب یہ اللہ کا کلام ہے تو پھر دنیا کا کوئی شخص اس جیسا نہیں بنا سکتا. کوشش کی گئی اس وقت بھی، لیکن بنا نہیں پایا. تو میرے بھائی، قرآن کریم بہت عظمت والی کتاب ہے. سورہ طٰہٰ کی تفسیر کے سلسلے میں حضرت مفتی شفیع صاحب نور اللہ مرکزہ نے ایک بات لکھی کہ دنیا بنانے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی ایک سورت، غالباً سورہ یاسین، اللہ نے سنائی فرشتوں کو. اور قرآن اور قرآن کو اتارنے والا جب سنائے تو اس کی حالت کیا ہوگی؟ روایت میں آتا ہے کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کہے گا کہ میرے بندوں، تم نے جنت کو کیسا پایا؟ تو سارے بندے کہیں گے کہ اللہ، ہمارا جو وہم و گمان تھا اس سے بہت اچھا پایا. کہا کہ اچھا، چلو ایک کام کرو، تمہیں ہم ایک کلام سناتے ہیں جنت میں. سب سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلام کو کہا جائے گا کہ آپ ان کو سناؤ. حضرت داؤد علیہ السلام کا جو آواز تھی آپ کی بہت مشہور تھی. جب آپ پڑھتے زبور کو تو اس وقت جو ہے اڑنے والی چڑیاں ٹھہر جاتی، سمندر کا پانی ٹھہر جاتا، اتنا میٹھا ان کا آواز تھا. تو وہ حضرت داؤد وہاں سنائیں گے
अल्लाह के हुक्म से। जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम सुनाएंगे तो सब पर एक कैफियत तारीफ हो जाएगी, सब ये चाहेंगे कि ये पढ़ते रहे, जन्नत की नियामत है एक तरफ, लेकिन हम इनको सुनना चाहते। फिर अल्लाह पूछेगा लोगों से कि तुमने कैसा सुना, लोग कहेंगे कि अल्लाह ऐसा तो हमने कभी नहीं सुना था जो आज सुना। फिर अल्लाह कहेंगे चलो इससे अच्छा हम सुना था। मेरे और आपके आका इनामदार ताजदार मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जाएगा कि ये साहिब कुरान, आप कुरान सुना। भाई सब सुनना चाहते हैं, सब सुनना चाहते हैं ना अल्लाह के नबी की जबान से, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, दुनिया में तैयारी करनी पड़ेगी। और वो दुनिया में तैयारी क्या है, कुरान से मोहब्बत, कुरान वालों से मोहब्बत, ये उसकी तैयारी है। जिस तरह से हमारा दिल कहीं अटका हुआ होता है ना, किसी का दिल किसी की मोहब्बत में अटका हुआ है, किसी का दिल बिजनेस में अटका हुआ है, किसी का दिल अपने घर में अटका हुआ है, किसी का दिल अपनी परेशानी में अटका हुआ है, बस ऐसा हमारा दिल अगर कुरान के अंदर अटक जाए कि उसको पढ़े बगैर, उसको देखे बगैर हमें चैन ना आए, तो ये हमारी कुरान से मोहब्बत। तो जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म होगा आप सुनाएंगे, वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से भी अच्छा होगा और आला होगा, लोगों पर बेहोशी ताकि हो जाएगी, लोग ये सोचेंगे कि जन्नत की हूरें एक तरफ, जन्नत के महल एक तरफ, ऐसा हम तो यही सुनना चाहते हैं बस। यानी सारी चीजों को छोड़कर आदमी जो है उसकी तरफ लग जाएगा। और आज की दुनिया में ये समझना कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। माशाल्लाह तो हर एक के पास अच्छे अच्छे मोबाइल, और पता नहीं मोबाइल में क्या क्या चीज़ें, और उसमें जब वो लगते हैं तो पड़ोस में कौन क्या कर रहा है, बाजू में बैठकर कौन क्या कर रहा है, इसका भी पता नहीं होता, सारा जहन उस तरफ होता है। तो फिर अब ये समझना मुश्किल नहीं है ना कि दुनिया में अगर एक मोबाइल के साथ ये हालत हो सकती है, रब्बुल आलमीन की जन्नत में अगर ऐसी हालत हो जाए तो बंदे को इस पर ताज्जुब नहीं होना चाहिए। और 5-10 मिनट की बात हो तो अलग बात, लोग तो इसके ऊपर लगे रहते हैं 2 घंटे 4 घंटे 6 घंटे, बाजों के मुताबिक सुना कि पूरी रात इसी में गुजारते। खैर ये अलग बात है, लेकिन मैं इसको समझाने के लिए कह रहा हूं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना पढ़ना खत्म करेंगे, बंदों से अल्लाह पूछेंगे, तो बंदे कहेंगे कि अल्लाह ऐसा तो हमने कभी नहीं सुना था, हमें ये सुनाते ही रहो। फिर अल्लाह कहेंगे इससे भी अच्छा सुनना चाहते हो, हाँ हाँ अल्लाह क्यों नहीं, हम इससे भी अच्छा सुनना चाहते हैं। तो खुद रब्बुल आलमीन कहेंगे कि मैं खुद सुना रहा, जिसने लख्म दाऊद को पैदा किया, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को आवाज दी। आज के जमाने में कारी अब्दुल बासित को देख लो, और भी जो कुर्रा हजरात है हरम शरीफ के जो पढ़ते हैं उनका सुनना, वो जब पढ़ते हैं तो कैसा लगता है। तो जिसने सारी आवाजों को पैदा किया वो रब्बुल आलमीन खुद कुरान सुनाएंगे। भाई सुनना है अल्लाह की जबान से, बिल्कुल सुनेंगे। अल्लाह ने हमें ईमान ही इसलिए दिया है कि हमें अल्लाह ने पसंद किया। बस समझ में आ रही है, हजरत मुआज़ को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, बशिरु वला तुनफ़िर, लोगों को खुशखबरियां सुनाओ और लोगों को नफरत मत दिलाओ। हाँ अल्लाह से डरना है, लेकिन साथ में अल्लाह से उम्मीद भी रखनी है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं अल ईमान बैन अल खौफ व रजा, ईमान खौफ और उम्मीद के दरमियान। क्या मतलब, गुनाह हो जाए तो हमें डर इतना हो कि कहीं इस गुनाह की वजह से मेरा रब मुझसे नाराज हो जाए और मुझे जहन्नम में न भेज दे, लेकिन जब हो गया तौबा की तरफ मायल हो आदमी और अल्लाह से उम्मीद रखे कि मैं कैसा भी गुनाह मैंने किया है लेकिन मेरा रब जो है माफ करने वाला है, मुझे वो जरूर माफ करेगा।
एक बात इसमें याद आए, अल्लाह का रहम करम बंदों पर कितना हम सोच नहीं सकते। हदीस पाक के अंदर यूं आता है, अल्लाह अपने बंदों पर 70 माओं से ज्यादा मेहरबान। एक माँ जब अपने बच्चे को रोता हुआ देखती है, सारे काम छोड़कर दूध पिलाने के लिए बैठ जाके उसको चुप कराने के लिए पूरी तैयारी करती है, तो ये तो 70 माओं से ज्यादा मेहरबान है। तो वो रब कितना मेहरबान होगा, और उसकी मेहरबानी कहीं और तलाश करने की जरूरत नहीं है। वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। आजकल देखो ये ऑक्सीजन के जो लाले पड़े हैं, और ऑक्सीजन ऑक्सीजन हर जगह एक आवाज है। कभी ये सोचा हमने, रब्बुल आलमीन ने माँ के पेट से लेकर सफेद बाल होने तक ऑक्सीजन हमें दी है, कभी कोई पैसा उसने वसूल नहीं किया। ये उसका रहम और करम नहीं है तो और क्या है? उसी का रहम और करम। सांस की भी कितनी कीमत है पता चल गया है। इसमें हमारे लिए सबक है, अल्लाह जो भी अपनी हिकमत और मसलहत से दुनिया वालों पर आलात लाते हैं, अल्लाह के नेक बंदे उससे बहुत कुछ सीखते हैं। एक अल्लाह वाले ने बहुत अजीब बात इशारा फरमाया कि इस बीमारी से दो सबक दुनिया को मिले, और भी मिले होंगे, लेकिन वो फरमाते हैं कि दो सबक मिले। एक तो ये कि अल्लाह की कुदरत और ताकत में दुनिया की कोई टेक्नोलॉजी शरीक नहीं है। सारी दुनिया इलाज के लिए घूम रही है लेकिन नहीं मिल रहा। कहां गई टेक्नोलॉजी, कहां गया वो विज्ञान, और कहां गई वो सारी चीजें जो तलाश कर रहे थे। तो अल्लाह ने ये दिखा दिया। कभी सुना था आपने कि प्लान बंद हो जाएंगे, सारे मुल्क बंद हो जाएंगे? इंसानियत की तारीख में ये पहली मरतबा हुआ। अल्लाह ने अपनी कुदरत दिखलाई कि तुम चाहे चांद पर पहुंच जाओ, जहां चाहे पहुंच जाओ, लेकिन मोहताज तुम मेरे हो, ताकतवर मैं हूं। जब मैंने ताकत इस्तेमाल की तो बड़े बड़े मुल्क जो दावा कर रहे थे कि हमारे यहाँ के लोग बहुत सेफ है, यहाँ कोई बीमारी नहीं। इटली का नाम सुना होगा आपने, दुनिया में हेल्थ सर्विस में फर्स्ट नंबर पर, पहले नंबर पर, खुद अमरीका। लेकिन क्या हाल हुआ, लाशों के ढेर लगे। तो अल्लाह वाले फरमाने के दो बात, उसमें से एक ये कि अल्लाह ने अपनी कुदरत को लोगों में आम किया कि देखो मैं चाहूं सारी चीजें बंद हो जाए, एक बात। दूसरी बात ये कि अल्लाह ने ये बता दिया कि मैं बेनियाज हूं। कितना बेनियाज हूं, मस्जिदें सारी बंद हो गई, यहां तक के काबा और मदीने मुनव्वरा ये भी बंद हो गया, यहां भी इबादत नहीं होगी तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैं बेनियाज हूं, तुम्हारी इबादत से बिल्कुल बेनियाज हूं। ये दो सबक, और हुआ ये आज भी बने, हमारे लिए तो बने, औरों के लिए खुला हुआ। लेकिन बहरहाल एक वक्त था कि दोनों हरम बंद, सारी चीजें बंद, तो अल्लाह क्या बतलाना चाहते, अल्लाह ये बतलाना चाह रहे हैं मैं चाहूं तो तुम्हें हर मस्जिद के दरवाजे से रोक, ये अल्लाह बतलाना चाहते। तो ये दो सबक वहां से मिले। बहरहाल मैं ये कह रहा था कि अल्लाह वहां फरमाएंगे कि मेरे बंदो अब मैं खुद सुना रहा हूं, और जब अल्लाह सुनाएंगे किसी को होश बाकी नहीं रहेगा, सारों के होश गुम हो जाएंगे, और सब यही कहेंगे अल्लाह हम तो सुनना ही चाह रहे हैं, और आप सुनाते ही रहे। अरे तुम्हारी बीवियां इंतजार कर, हमें किसी चीज की जरूरत नहीं, बस हमें तो ये सुनना। तो मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला कितने रहीम व करीम है। मैं एक वाकया सुनाने लगा था, उसी से दूसरी तरफ चला गया था। एक मां का नौजवान बेटा मौत के बिस्तर पर, दुनिया की सारी वो अय्याशियां, दुनिया के सारे वो गुनाह जो कर सकता था उसने जवानी में सब किया। जिस तरह से आज हमारा जवानी हम समझते हैं कि ये तो बस मौज मजा करने के लिए है, लेकिन नहीं मेरे भाइयों,
आज इस बीमारी ने हमें ये बता दिया कि ये मौत का वक्त मुकर्रर है, उसके लिए बुढ़ापे का आना, उसके लिए बीमारियों का हुजूम का आना जरूरी नहीं है। हट्टा करता नौजवान क्या हुआ, ये हुआ, चलो ऑक्सीजन, चलो वेंटिलेटर, क्या हुआ, इनके पास ये सबक है हमारे। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, हर मुसलमान की हिफाजत फरमाए, हर फर्द की हिफाजत फरमाए। लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ा सबक कि ये जरूरी नहीं है कि 60 साल के बाद ही मौत आए, ये जरूरी नहीं है कि ताकतवर हूं तो बहुत देर तक चलूंगा ना, हम हर हाल में अल्लाह। तो वो माँ का नौजवान बेटा कि जिसने बहुत गुनाह किए थे, मौत के बिस्तर पर है, माँ कह रही है, रो रही है माँ और कह रही है कि बेटा तेरा क्या होगा, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं। वो नौजवान ने इत्मीनान से जवाब दिया कि ए माँ बताओ एक बात, कल कयामत के मैदान में अगर मेरा नामा आमाल तुझे सुपुर्द कर दिया जाए और कहा जाए कि तेरे बेटे का फैसला तेरे हाथ में, माँ बता तू क्या करेगी। उस माँ ने रोते हुए उसको अपने सीने से लगाया और कहा कि बेटा मैं तो तुझे माफ कर दूंगी। उस नौजवान की आंख में आंसू आ गए और उसने कहा ए माँ तू तो एक माँ है जो अपने बेटे को माफ करने का कह रही है, वो तो 70 माओं से ज्यादा मेहरबान है, मेरा हिसाब किताब उसके पास है, वो क्यों मुझे माफ नहीं करे। ये कहा और दुनिया से रुख सर। फिर तो कोई जाहिर सी बात, इसलिए मेरे भाई बहुत रहीम बहुत करीम है, उसके रहम और करम को जरा हम देखें। हम अपनी आंखों से गुनाह कर रहे हैं, जुबान से गुनाह कर रहे हैं, हाथ पांव से गुनाह कर रहे हैं, फिर भी वो हमें मस्जिद की दावत देता है और मस्जिद में हम आते हैं तो भगाने देता है, वरना ये जुबान इस लायक नहीं है कि अल्लाह का कलाम पढ़े, ये जुबान इस लायक नहीं है, ये कान इस लायक नहीं है कि अल्लाह का कलाम सुने। लेकिन उसके बावजूद वो कहता है कि कोई बात नहीं, तुम्हारी जुबान तो गंदी है लेकिन कबूल करने वाला तो मैं हूं, तुम अगर इस गंदी जुबान से भी मुझे याद करोगे तो मैं अपने डर से तुम्हें भटका नहीं दूंगा, बल्कि मैं तुम्हारे अमल की कदर करूंगा। अभी हाल ही में एक बहुत बड़े आलिम का इंतकाल हुआ, हजरत मौलाना यूसुफ साहब इस्लामपुरी। मैं परसों ही वहां ताजियत के लिए गया हुआ था, वहां एक आलिम ने उनका ख्वाब सुनाया मौत के बाद। तो एक मकतब में पढ़ाने वाले एक मौलाना है, उनको ये ख्वाब आया, उनसे ताल्लुक भी था मौलाना साहब का। तो उन्होंने कहा कि मैंने ख्वाब देखा कि हजरत बशास मुझे नजर आ रहे हैं, मेरे साथ बैठे हैं और बहुत सारी बातें, वो कह रहे थे कि मैं ख्वाब में लिख रहा लेकिन मुझे वो सारी बातें याद नहीं रही। अलबत्ता जो बातें याद रही वो तीन बातें, सबसे पहली बात तो उन्होंने ये इशारा फरमाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी मग़फ़िरत कर, एक बात। दूसरी बात ये इशारा फरमाए कि हमने दुनिया में अल्लाह को जितना रहीम होना करीम होना सुना था, अल्लाह को उससे कहीं ज्यादा रहम करने वाला हमने पाया। और तीसरी बात ये इशारा फरमाए कि ये सारा इकराम दीन के काम में लगने की वजह से, मदरसे से, दावत व तबलीग से, खानकाह से और लोगों के हालात को सुलझाने में लगने की वजह से ये सारे इनामात अल्लाह ने मुझे दिए। तो भाई दुनिया से जाना तो है, हर एक को जाना है, लेकिन कैसी जिंदगी अगर कोई बनाकर चला गया तो मेरे भाई इससे बेहतर कोई सौदा नहीं हो सकता। ये कोरोना के इसमें बहुत सारे सबक हैं, अगर सोचें बहुत बड़े बड़े मिलियनेयर को देखा, 14,000 करोड़ रुपयों का मालिक, कोई 5,000 करोड़ रुपयों का मालिक, लेकिन बेटा उसकी नाश को और उसकी
डेड बॉडी को लेने के लिए तैयार है। मैंने खुद अपनी आंखों से वो वीडियो क्लिप देखी जिसमें ये है कि इतने हजार करोड़ का मालिक उसकी नाश को एम्बुलेंस के जरिए से लाया जा रहा है। उनका जो भी है तरीका उस तरीके पर जब वो कर रहे थे पर नाश इधर से उधर हो गई, बाकायदगी के साथ उन्होंने उल्टा कर उसको फेंक दिया, उसके लड़के को कहा कि आ, लेकिन वो आने के लिए भी तैयार नहीं था। ये हजारों करोड़ों का मालिक दुनिया से जा रहा है लेकिन औलाद साथ नहीं दे। गैर का वाकया है लेकिन बहरहाल वाकया तो है। कुरान में जो कहा था यौम यफिरुल मर्उ मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतिही व बनी, जब मैंने कालीन को ये सुनाया तो उन्होंने कहा कि देखो कुरान ने तो कयामत के मुताल्लिक कहा है, अल्लाह यहाँ ये दिखा रहा है कि बाप बेटे का नहीं होगा, बेटा बाप का नहीं होगा, बीवी शोहर की नहीं, शोहर बीवी का नहीं, माँ बेटे का नहीं, माँ बेटे की नहीं, बेटा माँ का नहीं। वो तो बात की बात है कयामत की, लेकिन अल्लाह यहाँ दिखा रहा है। इन सारी चीजों में हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है और हमारे लिए मौत के बाद अगर कोई चीज काम में आने वाली है तो तीन चीजें हैं। हदीस से बात अंदर आ गए उनमें एक कौन है, अव्वलुन सालिहुन यद्उ लहु, नेक औलाद जो माँ बाप के दुनिया से जाने के बाद उनके लिए दुआए मगफिरत करे, सारे सवाब करें। और ये कब करेंगे, जबकि उस औलाद की दुनिया में तरबियत हुई होगी। अगर दुनिया में उसकी तरबियत नहीं हुई है तो फिर जाहिर सी बात है ऐसे भी वाकियात है, बाप का जनाजा है लेकिन बेटा जनाजे की नमाज में शरीक नहीं होता। क्यों, वो कहता है कि मुझे जनाजे की नमाज पढ़ते हुए नहीं आती। दुनिया के एतबार से बाप ने उसको वेल सेट किया लेकिन आखिरत के एतबार से कुछ भी नहीं किया। तो मेरे भाई हमारी औलाद की फिक्र हमें करनी, ये तो उलमा का एहसान मानो कि उलमा ये मकतब शुरू करके तुम्हारी आखिरत बनाने के लिए और तुम्हारी कब्र को संवारने के लिए तुम्हारे बच्चों को अलिफ्बा से लेकर कुरान तक पढ़ाते हैं, ये उलमा का एहसान है। और ये उन जिम्मेदारों का एहसान है जो मस्जिद और मकतब की कमेटी में रहकर तुम्हारे बच्चों की फिक्र करते हैं, इनसे बड़ा कोई हमारा मकसद नहीं। आपको 5 लाख रुपए देने वाला आपका मोहसिन दुनिया के लिए हो सकता है लेकिन आपकी औलाद को कुरान पढ़ाने वाला दुनिया और आखिरत दोनों में आपका मोहसिन। अब मेरे भाइयों ये बताओ कि क्या हम हमेशा के लिए रहने वाले हैं, एक न एक दिन तो जाना है, कहाँ जाना है, जहां सब गए वहीं हमें भी जाना है, चले तो जाना है दुनिया से, लेकिन वहां जाने के बाद ये दुनिया की प्रॉपर्टी, दुनिया का माल, ये औलाद को जो हमने वेल सेट किया, क्या ये सारी चीजें वहां काम में आएगी, नहीं आएगी। हाँ दीनदारी होगी तो यही औलाद बाप के मरने के बाद 2 रकात पढ़कर अल्लाह से मगफिरत की दुआ करेगी, कुरान पढ़कर अल्लाह को कहेंगे कि अल्लाह ये मेरे बाप को इसाले सवाब कर दे, ये मेरे बाप को पहुंचा दे। एक वाकया याद आ गया, एक आदमी ने ख्वाब देखा, तो ख्वाब में देखा कि कब्रिस्तान के मुर्दे जो है वो कब्रिस्तान में कुछ चुन रहे हैं, ले रहे हैं कुछ, तलाश कर रहे हैं। और ये भी देखा कि एक बुढ़िया करीब में बैठी है, वो नहीं ले रही, वो वैसे ही चुपचाप बैठी है। ख्वाब देखने वाले ने पूछा कि ये सारे को ये ले रहे हैं, ये क्या ले रहे हैं, कहा कि ये वो सवाब है जो दुनिया में उनके रिश्तेदार उनके लिए भेजते हैं, कुरान पढ़कर, नमाजें पढ़कर, अल्लाह के रास्ते में देकर जो कुछ भेजते हैं ये वो लोग ले रहे हैं। कहा कि तू क्यों नहीं ले रही, कहा कि मुझे इसकी जरूरत नहीं, इसलिए कि मैं जब दुनिया से आई मैंने अपने बेटे को हाफिज कुरान बनाया था और वो बेटा मेरा रोजाना एक कुरान पढ़कर मुझे बख्शता है, इसलिए मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मुझे बड़े थाल में फरिश्ते लेकर आते हैं और वो सवाब में ले लेती हूँ। कुछ अरसा के बाद, कुछ मुद्दत के बाद फिर ख्वाब देखा तो वही मंजर,
तो सारे चुन रहे थे, ये बुढ़िया भी वहां चुन रही थी। तो फिर उसने पूछा कान देखने वाले ने, क्या हुआ आज तू भी चुन रही है? कहा कि हाँ, जिस बेटे को दुनिया में छोड़ा था वो बेटा भी आज हमारे पास आ गया, इसलिए दुनिया से कोई मुझे कुछ बेचने वाला नहीं है, इसलिए मैं भी ये सवाल यहां चुन लू। पता क्या चल, नेक औलाद अगर हमने पीछे छोड़ी है तो वो औलाद एक मर्तबा भी अगर सुभान अल्लाह पढ़कर बख्शेगी तो कब्रिस्तान में मुर्दों को इतना इंतजार होता है जितना प्यासे को पानी का इंतजार नहीं होता, इससे ज्यादा दुनिया वालों के इशारे सवाब का इंतजार। तो हमें क्या चाहिए, हमारे जो रिश्तेदार इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, हम कब्रिस्तान जाए उनको बख्शे, अगर वहां न जाए तो कम से कम रोजाना दो रकात पढ़कर अपने मुर्दों के लिए बख्शा करें। ये करने की चीजें, बाप दुनिया से गया था, माल छोड़ गया, जमीन छोड़ गया, दुकान छोड़ गया, मकान छोड़ गया, लेकिन आज उस बेटे को वहां जो है दो रकात पढ़कर सवाब पहुंचाने की इसमें ताकत नहीं है, ये नहीं कर सकता। क्यों? ये अपनी बीवी में मशगूल हो गया, अपने बच्चों में मशगूल हो गया, अपने कारोबार में मशगूल हो गया, और इतना मशगूल हो गया कि अब तो ये भी पता नहीं कि बाप की कब्र दादा की कब्र कहां। जिस तरह से हमने उनके साथ किया है हमारे साथ भी यही होना है। इसलिए वो वक्त आने से पहले पहले अपनी औलाद की फिक्र करो, अपनी औलाद की सही तरबियत कर लो, और वो औलाद की सही तरबियत होगी कहां, इसी मकतब में। आज ये उलमा की मौजूदगी में मैं कह रहा हूं कि हमें अगर आज याद है नमाज कलेमा उसके तर्जमे और कुछ दुआएं अगर याद है तो ये मकतब की मेहरबानी है। सही कह रहा हूं, जो मकतब में सिखा है वो ही आज याद है, बाकी तो जाहिर सही बात है कि पढ़ने पढ़ाने का अगर मामूल हो तो याद रहेगा, नहीं तो कुछ याद नहीं रहता। तो ये मकतब इतनी अहम चीज है, अगर इस मकतब की हम कदर करेंगे, और इसकी कदर क्या है, इसकी कदर ये है कि अपने बच्चों को सही वक्त पर मदरसा भेजो, इसकी सबसे बड़ी कदर ये है। और इस मदरसे में जो उलमा काम करते हैं उनको इज्जत की निगाह से देखो, उनकी इज्जत करो, जिस तरह से हमारे घरों की जरूरियात है उलमा की भी जरूरियात है। मेरे भाई हदीस पाक के अंदर ये बात आती कि जो बंदा इल्म हासिल करने के लिए चलता है तो जिस रास्ते से जाता है गोया कि ये बंदा जन्नत की तरफ जा रहा है। किस तरफ जा रहा है? जन्नत की तरफ। तो ये हम जो सुबह सुबह अपने बच्चों को मदरसे भेजते हैं ना, ये हकीकत में कहां भेज रहे हैं, हम जन्नत की तरफ भेज रहे हैं। और जब ये बच्चा कुछ कर लेता है, पढ़ लेता है, आपके सामने है बातें, आप सुनते रहते हैं कि कुरान करीम का एक हर्फ अगर आदमी पढ़ता है कितनी नेकियां मिलती है, 10 नेकियां मिलती है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देकर कहा अलिफ लाम मीम, ये एक हर्फ नहीं 3 हर्फ, सिर्फ अलिफ लाम मीम पढ़ने में 30 नेकियां। अब जो बच्चा अलिफ बा, बच्चा या बच्ची अलिफ बा ता सा इस तरह से तख्ती पढ़ती है, और जो कुछ भी जितना भी वक्त वहां गुजर रहा है, ये नहीं कि मकतब में वक्त गुजर रहा है, बल्कि इनका ये वक्त जन्नत के बाग में गुजर रहा है। क्यों? इसलिए कि ये बच्चे वहां मिठाई खाने थोड़े ही जाते हैं, अल्लाह को पहचानने जा रहे हैं, अल्लाह का कुरान सीखने जा रहे हैं। और इससे बड़ी क्या बात होगी कि हम तो कारोबार की तरफ जाएं, हम तो अपने खेतों की तरफ जाएं, और हमारी औलाद अल्लाह को पहचानने के लिए जाए, इससे बड़ी बात क्या हो सकती। इसलिए मेरे भाइयों इन मकातिब की कदर करो। अगर इन बच्चों ने यहां नमाज सीखी है तो नमाजी बनेंगे, अगर इन बच्चों ने यहां अखलाक सीखे हैं
तो माँ बाप की इताअत करने वाले बनेंगे। आजकल बहुत ज्यादा शोर मचा हुआ है कि बच्चे माँ बाप की बात को नहीं माने, नाफरमानी करते हैं। क्यों करते हैं कभी सोचा? पहले तो ये देखना चाहिए कि मैं अपने वालिदैन का फरमा बरदार हूं या नहीं। अगर मैं फरमा बरदार नहीं हूं, वालिदैन दुनिया से रुखसत नहीं हुए हैं, तो उनसे माफी मांगो। और अगर दुनिया से चले गए हैं तो उलमा ने लिखा है कि उनके लिए इसारे सवाब करते रहो, ताकि जो तुमने दिल दुखाया है वो खुश हो जाएंगे जब इसारे सवाब करोगे, वरना बहुत भारी मसला है। क्योंकि कुरान करीम में अल्लाह ने दो फैसले एक साथ बयान किए और उसमें कोई किसी किस्म की कॉम्प्रोमाइज की गुंजाइश नहीं। दो फैसले कुरान करीम में अल्लाह ने एक साथ बयान किए और किस जगह बयान किए? जहां अपनी उलूहियत, अपना एक होना मनवाया, वहीं वालिदैन की खिदमत को भी लाजिम करा दिया। وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرُ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَكُلَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَقَضَى رَبُّكَ تیرے رب نے فیصلہ کر دیا اللہ تعبدو الا ایا عبادت اس ایک کے علاوہ کسی اور کی نہ کی جائے عبادت کے لائق صرف ایک اللہ ہی ہے پہلا فیصلہ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا دوسرا فیصلہ یہ کہ والدین کے ساتھ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو کب اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرُ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا جب وہ دونوں کے دونوں یا ان میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے اما یبلغن عندک الکبر ایک وقت وہ تھا تم جوان تھے تم بچے تھے وہ جوان تھے آج وہ وقت آیا تم جوان ہو وہ بچے ہو گئے کیوں بچہ اور بوڑھا دونوں کی فطرت ایک ہو جاتی اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرُ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا کیا کرنا ہے؟ فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا اے جوان اپنی زبان کو اتنا سنبھال کہ ایسا نہ بول جس کی وجہ سے ان کا دل دکھ جائے اگر تیری زبان سے ان کا دل دکھ گیا جہنم ابل پڑے گی اور اللہ غصے میں آ جائے فلا تقل لهما اف کہنے کی بھی اجازت نہیں آج تو والدین کو لوگ گالیاں دے رہے ہیں برا بھلا کہتے ہیں اگر ہم میں بھی کوئی ایسا ہے تو زندہ ہے تو ان سے معافی مانگو اور اگر دنیا سے جا چکے ہیں تو اللہ سے معافی مانگو اور اللہ سے کہیں کہ اللہ میرے لیے بھول اب اللہ سے معافی مانگنا تو بہت آسان ہے کوئی مشکل تو ہے نہیں رات کے سناٹے میں آدمی دو رکعت پڑھ کر اللہ کے سامنے مانگ لے کسے پتا ہے کہ کس کے لیے مانگ رہا ہے اللہ اور بندے کے درمیان بات ہے فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما اف کہنے کی بھی اجازت نہیں ان کو جھڑکنا بھی نہیں ہے جس کو گجراتی میں کیا کہتے ہیں موکارو کرو اتلو جھوڑ تھی بولو کہ جی ہم نے پسند نہ ہو اس کی اجازت نہیں یہ اللہ نے فیصلہ کر دیا جو ایسا کرے گا اللہ اس سے ناراض ہو جائے گا
जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी इबादत को छोड़कर आदमी दूसरे की इबादत करे अल्लाह को पसंद नहीं है। वालिदैन को अगर आदमी तकलीफ पहुंचाए ये भी अल्लाह को पसंद नहीं। वकुल्लहुमा कौलन करीमा, उनसे तो मीठी बात कहो और उनका दिल खुश करो। क्यों? इसलिए कि जन्नत अगर मैदानों में चाहिए तो तलवारों के साये में है, अगर घर में चाहिए तो वो मां के कदमों में है और बाप तेरा जन्नत का दरवाजा है। और मेरे भाइयों देखो, मेरे वालिदैन सलामत हैं, अल्लाह उनको सेहत आफियत और तंदुरुस्ती के साथ रखे। मैंने अपनी आंखों से उनकी दुआओं की बरकत को देखा है, अपनी आंखों से उनकी दुआओं की बरकत को मैंने देखा है। बड़ी से बड़ी मुसीबत, बड़े से बड़ा मामला, लेकिन वो जब हाथ उठाते हैं अल्लाह के सामने, अल्लाह ने दुनिया के मसाइल भी हल कर दिए हैं, अल्लाह आखिरत के मसाइल भी हल करे। ये तजर्बे की बात बतला। दुनिया में अगर मालदार बनना चाहते हो और किसी के मुख्ताज रहना नहीं चाहते, माँ बाप की खिदमत करो फिर देखो, माँ बाप को खुश करो फिर देखो क्या होगा। लेकिन भाई सच्चे दिल से होना चाहिए। हाल ये है कि अगर उन दोनों में से किसी को कुछ हो जाए तो मेरी तबीयत पर इतना असर पड़ता है कि मैं सब कुछ छोड़कर उनकी खिदमत में लग जाता हूं। या आपको मैं अपने घर की बात करता हूं, और उसका नकद फायदा क्या है? बस अल्लाह ने जो मुझे औलाद दी है वो भी मेरी फरमा बरदार। क्यों? हमने अगर अपने माँ बाप की फरमा बरदारी की है तो हमारी औलाद फरमा बरदारी करेगी। आंखों से देखा हुआ सुना हुआ नहीं। और वालिदैन की दुआ बड़ी अजीब होती है, बड़ी अजीब होती है, इसका कोई दुनिया में मुकाबला नहीं, कोई मुकाबला नहीं। एक अल्लाह वाले की माँ का जब इंतकाल हो गया, अल्लाह की तरफ से दिल में ये बात डाली गई कि ए मेरे बंदे अब जरा संभल कर चलना, अब तक तू बचा हुआ था, तेरी माँ की दुआ की वजह से आज तेरे लिए वो दुआ का दरवाजा बंद हो चुका है, लिहाजा संभल कर जिंदगी गुजार। तो ये होता है। लेकिन मेरे भाई ये जो मैंने सारा सुनाया उसका पस मंजर क्या है? औलाद वालिदैन को, माँ बाप को कब माँ बाप समझेगी? जबकि उसे दीनी तालीम मिली हुई होगी, उसे यह पता होगा कि बाप का ये मकाम है, माँ का ये मकाम है, तब जाए। और वो कहाँ सिखाया जाता है? कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में वो नहीं मिलता है। कॉलेज और यूनिवर्सिटियों ने जो दिया वो तो आज दुनिया में जगह जगह, पहले तो मगरिब में था और माशाल्लाह हमारे यहाँ भी आ गया है ओल्ड पीपल हाउस। एक गैर मुस्लिम ने बड़ी अजीब बात की है इसके ऊपर, अपने मजमे में वो बात कर रहा है लेकिन बड़ी अजीब बात कही। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को मैं इसके ऊपर सैल्यूट करता हूँ कि मैंने दुनिया में जहां गया मैंने ओल्ड पीपल हाउस हमारे देखे, लेकिन किसी मुसलमान का हमने ओल्ड पीपल हाउस नहीं देखा। फिर आगे वो कोट करके कहता है वो इसलिए कि उनके मजहब में ये तालीम दी गई है कि माँ बाप की इज्जत करनी है, वो अपने माँ बाप का जनाजा घर से निकालते हैं और तुम अपने माँ बाप का जनाजा ओल्ड पीपल हाउस से निकालते। तो भाइयों ये औलाद के अंदर आएगा कहां से? ये उस्ताद सिखाएगा, ये मकतब सिखाएगा कि तेरी जन्नत या जहन्नम तेरी माँ है, तेरा बाप है, ये वहां से सीखे। इसलिए मेरे भाइयों हम अपने बच्चों की फिक्र करें। इस वक्त हम जिन हालात में हैं, मेरी बात आप नोट करो कि जिन हालात में हम हैं बिल्कुल कयामत के करीब वाले हालात हमारे सामने हैं, बिल्कुल कयामत के करीब के हालात। इन हालात में अगर ईमान बचाना हो तो रोजाना अल्लाह से मांगो कि अल्लाह दुनिया लुट जाए कोई परवाह नहीं, मौत तो आनी है,
रुपया माल दौलत ये आनी जानी है, लेकिन ये अल्लाह हमारा और हमारी नस्लों का ईमान महफूज कर लेना, ये रोजाना मांगा करो। मेरी बात याद रखो, अल्लाह से ये मांगा करो। रिवायत में कमल आ रहा है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, सुबह फजर की दो रकात सुन्नत और मगरिब के बाद की दो रकात सुन्नत, इसमें आप दो सूरतों का अहतमाम करें। कुल या अय्युहल काफिरून पहली रकात में, दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद। ये दो सूरतें फजर से पहले की सुन्नत में पढ़नी है और मगरिब के बाद की जो दो सुन्नतें हैं उसमें भी ये दो पढ़नी है। इनाम क्या मिलेगा? अल्लाह हमारे ईमान की हिफाजत का जिम्मेदार बन जाएगा, बहुत बड़ा इनाम। इसलिए मेरे भाई, कुरान करीम बहुत बड़ी चीज है। कुरान यही सारी चीजें सिखाता है, और ये कौन सिखाएगा? मकतब में उस्ताद सिखाएगा, उसी ये पता होगा कि अल्लाह क्या है, अल्लाह को हम क्यों माने, क्यों उसकी इबादत करें, उसी ये पता हो। और अगर ये बच्चा मकतब से कोरा रह गया, मदरसे से कोरा रह गया, हो सकता है आप दुनियावी तालीम दिलाकर दुनिया की चीजें उसको दिखा दो, लेकिन वो आपका फरमा बरदार नहीं होगा। अगर हो भी गया तो उस जैसा नहीं होगा जो बच्चा मकतब में पढ़ा हुआ। और यही फर्क है मुसलमान बच्चों में और गैरों के बच्चों में, यही फर्क। इसलिए मेरे भाइयों, आप अपनी औलाद की दुनिया जितनी बनाना चाहे इससे कोई इनकार नहीं करता, लेकिन एक नियत शामिल कर लेना उसमें। आप दुनिया कमाए औलाद के लिए, लेकिन एक नियत कर लेना तो दीन बन जाएगा। वो क्या? मैं अपनी औलाद के लिए मेहनत इसलिए कर रहा हूं, ये माल इसलिए जमा कर रहा हूं ताकि मेरी औलाद माल की कमी की वजह से ईमान को न छोड़े, ईमान पर बाकी रहे। अगर ये नियत होगी तो माल कमाना भी दीन हो जाए। इसलिए मेरे भाइयों, हमें ये मकतब, ये मदरसा, इसकी कदर उन लोगों से पूछो जहां नहीं है। और ये हमारे सामने बहुत सारी जगहों का सफर किया हुआ है, बहुत सारी जगहों में बंजर बस्तियों में मकातिब चल रहे हैं, यहाँ गुजरात में भी, बिहार में भी, राजस्थान में भी, एमपी में भी। मैं आपको राजस्थान के एक इलाके के मुख्तसर हालात बताऊं। मैंने अजमेर से लेकर पाली तक का सफर किया और वहाँ जो बिरादरी आबाद है उनके यहाँ मैंने अपनी आंखों से देखा कि मस्जिद खंडेर में तब्दील है और वहाँ बड़े बड़े जो है मंदिर बने हुए हैं। मुसलमानों के यहाँ, गैरों के यहाँ की बात नहीं, कोई पढ़ाने वाला नहीं। और अगर कोई पढ़ाने वाला तैयार हो तो पढ़ने वाले तैयार नहीं। बस दो चीजें उनमें बाकी हैं, एक वो निकाह करते हैं और दूसरा ये कि मौत के बाद वो इसाले सवाब के लिए कुछ पढ़ते हैं, बस इसके अलावा और कुछ बाकी नहीं है। नमाज, नमाज बहुत दूर की बात, ईद की नहीं होती, जुमा की अलग बात। तो उसके मुकाबले में ये उलमा और ये बेचारे हमारे तबलीग के जिम्मेदार और ये सारे हमारे सामने आकर हमारी दाढ़ी में जो हाथ डालकर कहते हैं कि भाई वक्त लगाओ, मस्जिद में आओ और मस्जिद में आकर नमाज पढ़ो, तालीम में बैठो, ये किस लिए? क्या हमने इनको पगार दिया हुआ है? हमने इनको तनख्वाह दी हुई ना? ये हमारी आखिरत को चाहते हैं कि हमारी आखिरत कैसे बन जाए। इसलिए मेरे भाइयों, इस मकतब की, इस मदरसे की कदर करो। और कदर क्या है? अपने बच्चों को पाबंदी के साथ मकतब में भेजो। भेजोगे भाई? हाथ खड़ा करो, कौन कम भेजेगा? माशाल्लाह, अल्लाह कबूल करे। और एक बात और, हमारी बस्ती का हर बच्चा हमारा, ये नहीं कि मेरे घर में जो दो है वही मेरे हैं, ना, हमारी बस्ती का हर बच्चा हमारा है। बहुत आसान है, मेरे बच्चे जाते हैं अड़ोस पड़ोस में, ज्यादा नहीं, दो दो मकान की फिक्र कर रहे हैं कि मेरे इस तरफ दो, मेरे इस तरफ दो। ये बच्चे पाबंदी के साथ जाते हैं या नहीं? अगर नहीं जाते हैं, उनके माँ बाप को समझाओ और एक दो मरतबा खुद ले जाकर बिठा दो। क्या मिलेगा?
मिलेगा वो जो तुम्हारे तसव्वुर में भी नहीं होगा। ये बच्चा वहां 3 घंटे जन्नत की क्यारी में और जन्नत के बाग में जो बैठा है उसके हिस्सेदार तुम भी बनोगे, क्योंकि ये दुनिया कमाने नहीं गया, दीन हासिल करने के लिए गया। अब इससे बड़ा नफा कौन देगा? कोई हो सकता है अल्लाह को हमारे यही अदा पसंद आ जाए कि ए बंदे तू दुनिया में दुनिया दुनिया कर रहा था, लेकिन तेरा एक काम था कि छोटे नन्हे मुन्ने को तूने मेरा नाम लेने के लिए भेज दिया था, जा तेरी बख्शिश हो गई। बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है, उसको भी एक बात पसंद आ जाए बख्शिश हो जाए। इसलिए मेरे भाइयों, हम अपने बच्चों को पाबंदी के साथ भेजने का इंतजाम करें, साथ ये कि अड़ोस पड़ोस वाले जो हैं उनके बच्चे भी पाबंदी के साथ पहुंचे, इसका इंतजाम करेंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन तैयार है इसके लिए? माशाअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला कबूल करे। मेरे भाइयों, ये वो बातें हैं जो मौत के बाद काम आनी, ये वो बातें हैं जो मौत के बाद काम आनी है। और दुनिया और आखिरत का मैं मामला आपको बताऊं, मुख्तसर बात खत्म करूं। एक आदमी, एक हाफिज कुरान, दुनिया में कुरान से बहुत मोहब्बत, कुरान से बहुत मोहब्बत थी, बहुत पढ़ता था। जिंदगी में उसने मांगा अल्लाह से कि अल्लाह मौत के बाद मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे तू अपना कलाम कुरान पढ़ने की इजाजत दे देना, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए। इंतकाल हो गया, पता नहीं किस दिन दर्द दिल से मांगा था, अल्लाह ने कबूल कर लिया। तो वहां उसको इजाजत नहीं देगी भाई तू कुरान पढ़ता है। एक आदमी ने ख्वाब देखा, ख्वाब में पूछा तुझे क्या हाल है, कुरान करीम पढ़ रहा है? कहा कि हाँ, मैंने अल्लाह से मांगा था, अल्लाह ने मुझे दे दिया। तो कितने हुए? कहा कि 10,000 से जायद कुरान खत्म कर चुका हूं। कितने? 10,000 से जायद कुरान करीम खत्म कर चुका हूं, लेकिन आप मुझसे अफजल हो। क्या कह रहा है खाब में? तुम लोग मुझसे अफजल हो। कहा कि क्यों? कहा इसलिए कि यहां जो मैंने 10,000 कुरान करीम खत्म किए उसके ऊपर मुझे कोई नेकी नहीं मिलने वाली है, लेकिन तुम अगर जमीन पर अपनी जिंदगी में एक हर्फ भी पढ़ोगे तुम्हें 10 नेकियां मिलेगी, और यहां जो मैं पढ़ रहा हूं उसके ऊपर मुझे कोई नेकी नहीं, इसलिए कि काम जमीन पर है और जमीन के नीचे काम नहीं है, बदला है। तो वहां अमल नहीं है, बदला है, और यहां बदला नहीं बल्कि अमल है। ये बात और अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम की कदर करने से दुनिया में भी जो है जलील नहीं करता बल्कि दुनिया में भी इज्जत देता है। इसलिए मेरे भाइयों, हमारा आप पर हक कि हम आपको ये बात बताएं कि भाई दुनिया आप जितनी समेटना चाहे कोई मना नहीं करता, हलाल तरीके से कमाओ, खूब कमाओ, इस नियत के साथ कि हम इसलिए कमा रहे हैं, हम इसलिए इकट्ठा कर रहे हैं ताकि हमारा ईमान कोई फक्र की वजह से, गरीब की वजह से हमारा ईमान बचे, बस ये नियत हो कि ये भी दीन है, कमाओ खूब। लेकिन साथ में ये बात याद रखो, आंखों के सामने है, अब दुनिया में कोई जॉब वॉब का कोई मसला नहीं है, जॉब लेस हो चुका है। इसलिए अब एक ही बात, दीनी तालीम दो, और दीनी तालीम के साथ साथ वर्क का जमाना है, काम का जमाना है, अपने बच्चों को काम सिखाओ। बहुत सारे काम है, वेल्डर का काम है, प्लम्बिंग का काम है, इलेक्ट्रिशियन है, जिसके पास काम होगा वही आगे की जिंदगी गुजार सकेगा, वरना बड़े बड़े फार्मर, बड़े बड़े खेडूत वो भी जो है सब चले जाएंगे, कुछ नहीं रहने वाला। इसलिए वर्क का जमाना है, याद रखें, काम का जमाना है, काम करोगे आगे बढ़ोगे। और जॉब की इंतजार में बहुत सारे बूढ़े हो चुके हैं और हमारे औलाद भी उसी तरफ जाएंगे। लेकिन हाँ, ये हम जो आखिरत का काम बता रहे हैं, ये काम ऐसा है कि जो दुनिया में भी काम में आएगा आखिरत में भी काम में आएगा। इसलिए अपने घर में कम से कम एक बच्चे को दारुल उलूम के लिए नियुक्त करो कि हम एक बच्चे को हाफिज़ कुरान बनाएंगे, आलिम दीन बनाएंगे। क्यों? कौन कौन करेगा?
अल्लाह कबूल करे, सब हाथ खड़े कर रहे। अगर ये हो जाए तो सिंजीवाड़ा का तो काम ही हो जाए। ये आपके सामने है, ये है, ये है, ये हजरात है, ये आपके सामने है। अब इस वक्त ये जो कुछ भी अगर हो रहा है तो हम ये समझते हैं कि हमारे लिए सदका जारिया है। मैं आपको अपने उस्ताद की बात सुना, मैंने असाद भी वहाँ सुना है। एक मेरे उस्ताद मौलाना इस्माइल साहब बीमार दुमलोरी, बहुत सारे जानते हैं इनमें से, इंतकाल हो गया। अल्लाह तबारक व तआला उनकी कब्र को नूर से भर दे। तो जब हम लोग मिलने के लिए जाते थे हजरत से, जब यहाँ होते वहाँ मदरसे में थे, फिर घर भी थे तो जाते, तो वो हमारा हाथ पकड़कर आंखों में आंसू होते और यूं कहते कि पूरी जिंदगी में मैंने कुछ नहीं कमाया। हालांकि औलाद कैनेडा में सेट है, वो कहते पूरी जिंदगी में मैंने कुछ नहीं कमाया, लेकिन हाँ सोहिद्रा में मैंने चार ऐसे बंदे तैयार किए जो मेरे लिए आखिर। मौलाना सिकंदर साहब हमारे डाबेल पढ़ाते हैं, मौलाना महबूब साहब है वहाँ पढ़ाते हैं, एक हाफिज सिराज साहब है मौल सिराज जो आनंद में वो भी पढ़ाते हैं, और एक मेरे मुताल करते हैं। ये चार हैं, ये जितना भी काम करेंगे, चूंकि ये मेरे शागिर्द हैं, मैं तो मर जाऊंगा लेकिन मेरी कब्र संवर गई। शायद इन्होंने भी सुना। तो ये होता है, ये हमारी आखिरत है। और अगर आप अपनी आखिरत बनाना चाहते हैं, मुझे पता है कि लोगों के जहनों में ये है कि ये हाफिज बनकर आलिम बनकर 6,000, 7,000, 8,000 में क्या करेगा। ये पता है लोगों के जहनों में ये बात है, लेकिन मैं ये कहता हूँ, हमारे उस्ताद कॉल कर करता हूँ, हमारे मौलाना इस्माइल साहब देवला के हैं जिनसे मैंने इसका दौर किया, वो एक बड़ी अजीब बात इरशाद फरमाते हैं, बोले आलिम और हाफिज कभी भूखा नहीं करेगा। इसलिए कि दुनिया में, बल्कि इस हिंदुस्तान में अल्लाह ने इतने देहात रखे हैं कि आदमी अगर एक आलिम किसी जगह चला जाए तो दो वक्त का खाना तो हो ही जाएगा। बोले पूरी जिंदगी भी अगर ये घूम ले तब भी देहात बाकी रहेंगे, तब भी गामड़े बाकी रहेंगे, इसलिए भूखा तो मरना ही नहीं। वो रोजी का इंतजाम तो अल्लाह ने किया हुआ, इसलिए ये जहनों से निकाल दो। और कभी हमने ये नहीं कहा कि तुमने अगर दीन पढ़ाया है तो दुनिया के लिए कुछ न करो, ना करो, कौन मना कर रहा है, कारोबार करो। मैं खुद कर रहा हूँ, बहुत सारे उलमा कर रहे हैं कारोबार, दीन की खिदमत के साथ कारोबार भी है, और हमने इसीलिए कारोबार किया है ताकि हम आवाम के मोहताज न रहें। मैं तो अपने आप ही यही कहता हूँ, शायद आप मेरे इन लोगों को तो शायद पता होगा, न किसी का हदिया कबूल करता हूँ, इतना माशाल्लाह किसी पर बड़ा एतमाद हो तब जाकर, नहीं तो मैं हदिया भी कबूल नहीं। मुझे क्या ज़रूरत है, जिनको ज़रूरत है उनको दो, अल्लाह ने मुझे दिया हुआ। और ये सारी चीज़ें दीन की निस्बत से। अब इससे बड़ी बात क्या होगी, आप कुरान करीम पर मैं बात कर रहा हूँ, मैं अपनी औलाद की बात तुम्हें सुना, इसी रमज़ान की बात, मेरी भांजियाँ, मेरी बेटी, आप शायद न मानो, हजरत ने जो किताब में लिखा है कि हजरत के घर की औरतें, तालीम में सुनते हैं आप लोग फ़ज़ाइल आमाल, हजरत के घर की औरतें घर के सारे कामकाज के बावजूद रोज़ाना 15 से 20 बारे की तिलावत कर लिया करती थी। सुना है, लेकिन हमें वो क्या पता, हमें तो ऐसे ही है, वाकया किस्सा है, कहानी है, वो छोटे बच्चों को माँ बाप सुना दें ऐसी कहानी, ना कहानी नहीं है, कहानी नहीं है, ये हकीकत है। मैं आपको बताऊं हकीकत है ये, खुद मेरी बेटी ने इस रमजान में अल्लाह के फजल व करम के साथ 26 कुरान करीम तिलावत। ये मैं ये नहीं बता रहा कि मेरी बेटी के वाह वाह हो, मैं तुम्हें सबक दे रहा हूं कि हमारे बुजुर्गों के यहाँ ये मामूल था, घर में 2 कुरान करीम खत्म हुए अल्हम्दुलिल्लाह, बेटे सारे कुरान पढ़ रहे हैं, घर में सारी औरतें कुरान पढ़ रही हैं। ये हम क्यों बता रहे हैं, इसलिए नहीं कि हमारे घर की वाह वाह हो, तुमसे क्या लेना है, तुम कुछ देने वाले हो, मुझे क्या चाहिए तुमसे, ये इसलिए बता रहा हूँ
ताकि ये समझ में आए कि इस जमाने में भी ऐसे लोग हैं जो कुरान की कदर करते हैं। मेरी आंखों के सामने ऐसे लोग हैं कि जो रोजाना आज भी एक कुरान करीम की तिलावत करते हैं। ऐसे लोग हैं जो बाहर के मुल्क में ऐशो इशरत में रहने वाले, लेकिन वहां भी ऐसे लोगों को इन आंखों ने देखा कि रात का एक कुरान और दिन का एक कुरान, रमजान में 60 कुरान करीम हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का जो मामूल था, आज भी उसको करने वाले लोग हैं। और ये अल्लाह क्यों करता है? ताकि तुम्हें यकीन हो कि ऐसे लोग सिर्फ पहले नहीं थे, अब भी हैं। तुम नहीं जानते हो, ये और सुबह रमजान में तिलावत करोगे? सिर्फ रमजान में करोगे? ना, रोजाना। आज आपसे वादा लेता हूं कि रोजाना सुबह में ज्यादा नहीं, सिर्फ 10 मिनट कौन कुरान पढ़ेगा? माशाल्लाह, हाथ तो सब खड़े कर रहे हैं, अल्लाह कबूल कर रहे हैं। रोजाना 10 मिनट। अब मसला उन लोगों का भी हल कर दो जो ये कहते हैं कि हमने पढ़ा नहीं, हमें आता नहीं। अरे 4 सूरतें तो आती होगी, बस वही 4 सूरतें 10 मिनट तक पढ़ो और फिर बाहर निकलो, फिर देखो अपने कारोबार में बरकत है। घरों में ये मामूल बना रोजाना, पहले था ही, हमारे बड़े बूढ़ों को देखा होगा, जब तक कुरान न पढ़ते बाहर नहीं निकलते। आज तो सुबह उठने के बाद सबसे पहले वो मोबाइल देखा जाता है, किसका व्हाट्सएप आया है, क्या है, इसके अलावा कुछ नहीं। इसलिए मेरे भाई, कुरान की तिलावत की आदत डालोगे और अपने बच्चों को पाबंदी के साथ भेजोगे। और मैंने बताया आपको, बस्ती का हर बच्चा हमारा है। ये नहीं है कि मेरा बच्चा पहुंच गया ना, हम बस्ती के हर बच्चे की फिक्र करेंगे, इंशाल्लाह करेंगे। तो ये मजलिस जिस तरह से आज है, आइंदा भी इंशाल्लाह इस तरह से 2-3 महीने के बाद आपको जमा किया जाएगा। और एक मुस्बत अंदाज में सबके सामने ये बात आए कि ये कुरान करीम हम इसकी कदर करेंगे, अल्लाह हमारी बस्ती को चमकाए। तो एक बात तो ये हुई कि आप कुरान करीम की तिलावत रोजाना अपने घरों में करोगे, ठीक है इंशाल्लाह। और दूसरी बात ये हुई कि बच्चों को पाबंदी के साथ भेजोगे, भेजोगे इंशाल्लाह, और बस्ती का हर बच्चा पाबंदी के साथ पहुंचे इसकी फिक्र हम करेंगे इंशाल्लाह। इसके साथ साथ एक बात आपसे ये वादा लिया गया कि अपने घर में कम से कम एक हाफिज कुरान और एक आलिम दीन ये बनाओगे इंशाल्लाह। देखो सारे मदरसे हमारे, आपके लिए माशाल्लाह ये मदरसा भी तो है कि यहाँ आ जाए बच्चा, हिम्स में यहाँ दाखिल हो जाए, अगर यहाँ पसंद नहीं है तारापुर चला जाए, वहाँ पसंद नहीं है सुजित्रा चला जाए, इधर खेड़ा चला जाए, नापा चला जाए, जहाँ भेजना चाहो भेजो, लेकिन भेजो बच्चों, और बच्चों के अंदर एक माहौल बनाओ। और मैंने बता दिया ना कि ये थैला और बैग लेकर यहाँ से विद्यानगर, विद्यानगर से यहाँ, ये सिवाय जो है क्या कहते हैं, जाना आना क्या कहते हैं, हाँ अप डाउन, तो इसमें अप नहीं है डाउन ही है, अब ये खाली हो गया है, अब डाउन ही है। इसलिए मैं मना तो नहीं करता, लेकिन एक बात जरूर कहता हूं कि चाहे तुमने अपने बच्चे को डॉक्टर बना लिया, इंजीनियर बना लिया, बड़े से बड़ा साइंटिस्ट बन गया, वकील बन गया, हमें इन लोगों की जरूरत है, हमें इन लोगों की जरूरत है, लेकिन ये सारी डिग्री कहां तक होगी? जब तक आंख खुली। कब्र में जो काम आने वाली चीज है, अल्लाह नहीं पूछेगा कि तुम्हारा बेटा इंजीनियर है कि डॉक्टर है, अल्लाह ये पूछेगा कि तुम्हारा बेटा दीनदार है कि नहीं। इसलिए मेरे भाई, हम नियतें करें, रोजी का मालिक अल्लाह है, हम नहीं है, हम तो हाथ पांव मारते हैं और दुनिया में अल्लाह दिखा रहा, अंगूठा छाप जिसको दस्तखत करना नहीं आता वो करोड़ों का मालिक है, और LLB करने वाला बच्चा लगन का घूम रहा है, यही हो रहा है। ये मालिक तो अल्लाह है रोजी का। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह पर एतमाद करो। हमने अगर अपनी औलाद को लगाया है दीन में, हमारे वालिदैन ने अगर हमें दीन के पीछे लगाया और हमने अपनी औलाद को लगाया, मैं अपने उस्ताद की एक बात कहकर बात को खत्म करूं। हमारे उस्ताद मजाहिर उलूम में हजरत मौलाना आकिल साहब दामत बरकातहू, हजरत शेख जकरिया नवर अल्लाह मरकदहू के दामाद हैं, हजरत शेख की बेटी उनके घर इंतकाल हो गया, अल्लाह अम्मी जान की मगफिरत फरमाए, तो उनके एक दामाद
उनके एक दामाद की औलाद, वैसे वहां घर में मामूल है, हजरत शेख की जितनी बेटियां हैं उनकी जितनी औलाद है सारी की सारी हाफिज कुरान आली में थी। काम करते हैं क्या, बस वही कुतुब खाना खोल लिया और उसी में अपनी जिंदगी गुजार रहे। लेकिन एक उनके जो दामाद है उन्होंने अपने छोटे छोटे बच्चों को अच्छे स्कूल में दाखिला दिया है। अभी की बात है, अभी मैं गया था, उसी वक्त सुना रहे थे, तो एक अच्छे स्कूल में दाखिला दिलाया उन्होंने, बहुत ज़्यादा फीस, वो भर भी सकते थे। तो हजरत को जब पता चला तो हजरत ने उनको बुलाया और कहा कि बेटे अल्लाह से एतमाद कब से उठ गया जो इन बच्चों को इतने अच्छे स्कूल में दाखिल किया, इन बच्चों को दीनदार बनाओ, इन बच्चों को मदरसे में दाखिल करो, इनको हाफिज कुरान बनाओ, हमारे खानदान में ये विरासत है ही नहीं कि हम इनको इंग्लिश पढ़ाकर जो है अच्छे मैन बना देना, अच्छे मैन यहाँ बनने हैं, वहाँ नहीं बनने हैं, वहाँ कौन बनने, खड़े खड़े पेशाब करने वाले बनने, पर हमें उनमें नहीं बनाना है। फिर हजरत ने कुरान करीम की आयत सुनाई, वह फिर समा रिज़्कुकुम वमा तूअदून, रोजी के फैसले आसमानों पर होते हैं, तुम्हारे दिमाग से ये फैसले नहीं। इसलिए मेरे भाई हम इतना कुछ ना कर सकते, कोई मसला नहीं, कम से कम एक औलाद अपने घर में से क्या मिलेगा। अगर आपके घर में एक बच्चा हाफिज कुरान हो गया, मैं नहीं कह रहा, अल्लाह के नबी की बात है, कयामत के मैदान में अल्लाह उसके घर के ऐसे 10 लोगों को कि जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, ऐसे 10 लोगों को इस हाफिज की सिफारिश से अल्लाह जन्नत में भेजेंगे, तो हमारा तो काम ही बन जाएगा ना। इस तरह से शबी भाई का काम बना हुआ है, दोनों बेटे माशाल्लाह। तो हम ये करें, दीन के मामले में हमसे जो आगे हैं उनको देखें, और दुनिया के मामले में हमसे जो पीछे हैं उनको देखें। वो कहावत है ना कि कोई नू बंगलो जो है ना, आपू झुगड़ू थोड़ी नहीं पड़ रहा हूँ, आपू झुगड़ू जे बराबर है। तो दुनिया के मामले में ऐसा होना चाहिए, अल्लाह ने जो हमें दिया है हम इस पर खुश हैं, इससे बड़ा मालदार कोई नहीं, इससे बड़ा मालदार कोई नहीं। इसलिए मेरे भाई हमें इस बात की फिक्र करनी है कि हम मदरसे की तालीम को आगे बढ़ाएं, और ये बढ़े भी कैसे, जब बच्चों की पूरी हाजिरी होगी। मौलाना सुना रहे थे, यहाँ जिम्मेदार कह रहे थे कि अब तो ये हो रहा है कि बच्चा वहाँ आया हुआ है, अव्वलन तो आता ही देर से एक घंटा, और फिर जब आ जाता है तो आधे घंटे के बाद फोन आता है कि मौल साहब छोकरी मुकल जो, अब वो आधे घंटे में तो वहाँ गई है अभी, और उसको वापस बुलाते हैं। तो भाई ये आप चाहते हैं कि आपकी बच्ची, आपका बच्चा जन्नत के बाग में से यहाँ जहन्नम में आए, ये चाहते हैं? नहीं चाहते, कौन चाहे, तो उसको वहाँ बैठने दो, दो तीन घंटे वहाँ वो पढ़ेगी, उसके असरात, उसकी बरकत तुम्हारे घर में आएगी। बच्चे घर आ रहे तो पूछो उनसे कि उस्ताद ने कौन सी दुआ सिखाई है, खाने की दुआ, सोने की दुआ, ये सारी चीज़ें उनसे पूछो। अगर तुम नहीं पढ़ते तो बच्चे से कहो कि बेटा मुझे कुरान सुना। मेरी अम्मा अब जो है थोड़ा सुनना कम हो गया है, लेकिन वो मेरी बच्ची से पूरे रमज़ान में जितना उसने ख़त्म किए इसने सारे सुने बैठ कर। ये शौक होता है, और कुरान करीम की बरकत ऐसी है कि आप इसके मुतालिक सोच नहीं सकते। वाले साहब अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दें, आज तकरीबन 82 साल की उम्र है, लेकिन आप साहब जानते हैं, मौलाना देखते हैं, आज भी मामूल है हर हफ्ते एक कुरान खत्म करना, और मेरे तो वो क्या कहते हैं चश्मे भी आए 42 के बाद, उनके तो वो भी नहीं आए, मुजाहदे बहुत किए हैं। तो बहरहाल ये करने से होता है, अब उनको जो आदत है उस आदत से कोई उनको नहीं छुड़ा सकता। जोहर के बाद बैठ जाना है तो बैठ ही जाना है, असल तक कुरान तो बुरा नहीं, कोई बुलावे कि ना बुलावे मुझे कोई मतलब नहीं, कुरान ले आना। हम भी कुरान से ऐसी मोहब्बत करें, करेंगे भी, हाँ कम से कम अगर आपको पढ़ना ना आए कोई बात नहीं, आप सिर्फ उसको देखें और उंगली रख कर उसके ऊपर उंगली फिराए, तब भी आपको वो सवाब मिलेगा जो पढ़ने वाले करेंगे भी। अल्लाह तबारक व तआला कही हुई सुनी हुई बातों पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और मेरी इन लोगों से दरख्वास्त है कि जिस तरह से इन हजरात को जमा किया है, तो इसी तरह से औरतों का एक मजमा
जमा हो जाए और औरतों के सामने ऐसी बात आए, क्योंकि ये तो बेचारा सुबह में कोई खेत में कोई इधर कोई उधर चला जाता है, लेकिन वो औरतें कि जो अपने बेटे को बयान बनाकर संवार कर मस्जिद भेजती है, मदरसा भेजती है, उनके सामने ये बात आनी चाहिए और उनको इसकी वकात दिल में उनके दिल में उतरनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता करे।